ये देखें व्यूअर्स, बारिशों की वजह से नालों वगैरह में भी थोड़ी सी तुगयानी होने लगी है। पहाड़ी सिलसिले में बहुत सी बारिशें हुई हैं और इधर राजनपुर में और बहुत से इलाकों में बारिशों की वजह से ये राजनपुर सेम नाला देखें, इसमें भी पानी आ गया है। रात यहाँ पर पानी पहुँचा है। पानी रात को ज़्यादा था, लेकिन अभी अल्लाह का करम है कि थोड़ा सा कम हो गया है। ये देखें आप।